बाप रे, अरे बाप रे, क्या कर रहे हैं सर। झटका जाएगा। अरे बाप रे, और छोड़ दो। अरे बाप रे, अरे बाप रे सर। सांस बाहर से, सांस बाहर, अरे मायरे, और खींचो। अरे बाप रे, अरे बाप रे, यही दर्द है। ये दर्द है ना, ये वाला। हाँ सर, अरे मायरे, अरे बाप रे। क्या महसूस करती हैं पेट में, बताइए। सर ऐसे नहीं भी खाती हूँ ना, जैसे गैस बहुत बनती है और बहुत गैस भी आती है। नहीं भी खाऊं तो लगता है कि पेट भरा है, फुला फुला रहता है। फूला फूला लगता है, और खाने के बाद यहाँ लगता है क्या अटका है। अरे बाप रे, अटका रहता है खाना जी। नाभि ऊपर चढ़ी है आपकी, इधर सेट कर देना है इसको। प्रेगनेंसी के बाद ना बच्चेदानी ही हिलती है ज़्यादातर फीमेल की। बहुत सारे फीमेल की बच्चेदानी भी सेट नहीं हो पाती है, यूटेरस जो बोलते हैं। इसमें प्रमुख कारण होता है रेस्ट ना लेना, मतलब डिलीवरी के बाद में तुरंत काम पे लग जाना, भारी कमान में, कोई बाल्टी उठाने में। जी ये सब तो मैं कर ही रही थी। लीजिए, नाभि सेट हो गई आप। बाप रे। चलो जी।